अगर आप बिल्ली पालना चाहते हैं तो आप बिल्ली खरीदने के बजाय अपनी गली में मौजूद स्ट्रीट कैट को अपना लीजिए। बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि उन्हें बिल्ली खरीदनी है, लेकिन अगर आप एक स्ट्रीट कैट को अपनाते हैं तो हो सकता है कि वो आपकी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट बन जाए। गली की बिल्ली जो हर रोज डर और भूख का सामना करती है, जब आप उसे अपने घर की छत देते हैं तो वो आपके लिए जान तक देने वाली बन जाती है। एक स्ट्रीट कैट वो प्यार देती है जो सच्चे दिल से होता है। जब आप किसी स्ट्रे कैट को सहलाते हैं तो आपके शरीर में ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है जो खुशी और प्यार का हार्मोन कहलाता है। यानी जब आप बिल्ली को घर लाते हैं तो वो आपके घर में सुकून भी ले आती है। बिल्ली को खाना खिलाना रहमत के फरिश्तों को आपके घर की तरफ मतलब करता है। जिस घर में बिल्ली को इज्जत दी जाए वहाँ से मुसीबतें दूर हो जाती हैं।